क्या करूं इस अपने पति का, जब भी देखो बस खर्राटे लेते रहते हैं, दिन हो या रात। इनकी तो जैसे खर्राटों की ही ड्यूटी लगी हो। जैसे ही सिर तकिए पर रखा नहीं कि पूरा कमरा गूंजने लगता है। कभी लगता है ट्रेन छूट रही है, कभी लगता है बादल गरज रहे हैं। आज तो हद ही हो गई। मैं आराम से सोने की कोशिश कर रही थी, लेकिन इनके खर्राटों ने तो नींद ही उड़ा दी। अब तो मैं ठान चुकी हूँ कि इन्हें सबक सिखा कर ही रहूंगी। सोच रही हूँ इनके पेट के ऊपर एक बजने वाला गिटार बना दूं। जैसे ही खर्राटे शुरू हो अपने आप बजने लगे। Yeah.